तो दोस्तों इधर का टाइमिंग जितना था, जैसा पल्सर में टाइमिंग मिला था ऐसा ही सेम है दोनों। देखिए टाइमिंग गैलरी जो है मिला दिया हम, ठीक है ना। यहाँ पे निशान है, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ पे दो डॉट, एक डॉट एक डॉट, दोनों डॉट मिल गया। केरंग में भी डॉट है, केरंग का डॉट मिल गया। इधर 2 डॉट है, इसका बीच में रहना चाहिए। तो बिल्कुल सही है दोस्त। तो आदमी है ये नहीं। अब देखिए बिल्कुल कोई नहीं, दुकान भी बंद है, अकेला हम अंदर में काम कर रहे हैं, ठीक है ना दोस्त। अभी थोड़ा बहुत काम करके हम निकल जाएंगे घर। तो दोस्तों यहाँ से आगे पीछे करके मिला दिया, इसमें थोड़ा लूज होना चाहिए, ठीक है ना। देखिए ये देखिए ऐसा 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 होना चाहिए, फ्री होना चाहिए, ज़्यादा आवाज़ करना नहीं चाहिए, नहीं तो टक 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 आवाज़ आने लगेगा। जैसे टाइफिट मिलाते हैं सेम दोस्तों, एकदम 90 से 90% टाइफिट और सेम ही है। तो बिल्कुल से तो फटाफट से हम टाइट, ये भी टाइट, ये भी टाइट, ठीक है ना। तो उठा लेते हैं, इधर का काम कंप्लीट। डाल दे वायरिंग ऑयल पंप का। तो फटाफट से हम अभी क्या करेंगे, इसका लॉक ऑयल पंप का जो पिनियम है प्लास्टिक का गिला रही तो यहाँ पे, चलो इसमें लॉक फंसा देते, प्लस का मदद लेना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पे एक वाशर यहीं पे होगा, तो दोस्त और दूसरा वाशर यहीं पे होगा, ठीक है ना। 2 वाशर लग गया। अब इसके ऊपर से लगेगा ईट हो, ठीक है ना। ये कवर लगा के हम लोग फटाफट से मैग्नेट फंसा के यहाँ पे इस इधर मैग्नेट सेट है दाहिना तरफ, ये मैग्नेट सेट का गैसकेट लगा के फटाफट से फिट करके फिर थोड़ा बहुत जो मोबाइल निकला वही सब डालेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो फिर स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाते हैं। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इधर सब सारा टाइमिंग हम मिला लिए, ठीक है ना। तो दोस्तों आदमी नहीं है इसलिए दिखा नहीं पा रहे, एक हाथ में मेरा कैमरा है अभी फिलहाल। तो दोस्तों फटाफट से हम फिट कर लेते इसको, देखिए।